सुबह से बाहर बारिश हो रही थी लेकिन टीसीएस वालों का मैसेज भी आया हुआ था कि अपना आप पार्सल रिसीव कर लें। तो बिना टाइम वेस्ट करते हुए हम वहाँ पहुँचे क्योंकि इसको रिसीव करना हमारे लिए बहुत ज़रूरी था। अब्दुल्ला वहाँ पे मेरा पार्सल ढूँढ रहा था तो उसे मेरे नाम का एक कार्ड मिला जो कि मुझे लग रहा है कि यूट्यूब वालों ने मुझे भिजवाया है ताकि जो मुझे फर्स्ट इनकम भेजेंगे, मैं वो इसी कार्ड से कैश करवाऊँ। देखने में तो कार्ड मुझे बड़ा अच्छा लगा लेकिन मैंने इसको वापस रख दिया कि अभी नहीं। वहाँ से निकले हैं तो मैंने सोचा ज़रा आपको चाँद के गेड़े चेक करवाता हूँ जो कि हमारे शहर में भी मौजूद हैं। खैर मौसम बहुत प्यारा था, हमने वहाँ पे नमाज़ पढ़ी है, एक बिल्ली के साथ खेलने और फिर हमने तलहा के पास जाना था जो कि एक जगह फंसा हुआ था। यार इसलिए परेशान होकर पाकिस्तान में रहना फजूल है। जो देखो बारिश की वजह से मेरा मोटरसाइकिल फटे पे चढ़ गया हुआ है।